आपको पता है राइस या वीट प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि आप किस तरह के इंसान हो। राइस उगाने के लिए ना एक बड़ी कम्युनिटी का एफर्ट लगता है, मिलकर साथ काम करना बहुत जरूरी होता है। बट वीट उगाने के लिए उतने ज्यादा लोगों की कोऑपरेशन नहीं चाहिए होती है। तो वीट उगाने वाली जगह पर लोग खुद की फैमिली पर ज्यादा फोकस करते हैं और राइस उगाने वाली जगह पर लोगों को पूरे पड़ोस का सोचना पड़ता है। इस स्टडी को ना एक स्टेप आगे ले जाकर इन रीजन्स के कॉफी शॉप्स में चेयर्स को एक साथ रख दिया गया। वीट उगाने वाली जगह के लोगों ने चेयर्स को अलग अलग करके अकेला बैठना प्रेफर किया और राइस उगाने वाली जगह के लोगों ने खुद को दूसरों के साथ एडजस्ट करना स्टार्ट कर दिया। इस थ्योरी को बोला गया राइस थ्योरी ऑफ कल्चर। वैसे कि आपको लगता है कि जॉइंट फैमिली के लोगों में और न्यूक्लियर फैमिली के लोगों में भी ऐसे डिफरेंसेस होते हैं?